जी हाँ। अब मेरे साथ ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो बस मैदे में थोड़ा सा पानी डाल के नमक डाला, कलौंजी डाली, तिल डाला और चिली फ्लेक्स के साथ साथ भर के धनिया डाला, तो ये तो अजीब सा लेप बन गया। ये क्या हो गया? फिर मैंने सोचा एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल के इसके ऊपर पानी डाल देता हूँ और अजवाइन और नमक डालकर इस पूरे पानी पे बैटर नहीं सूजी डालता हूँ। एकदम लो फ्लेम पर जब मैंने सूजी को पकाया तो ये तो पूरी सूज गई। अब सूजी को ठंडा करके मैंने यहाँ पर बेलन से पतला सा बेल लिया। साइड्स अच्छे नहीं लग रहे थे इसलिए उनको काट दिया और फिर इसको काटा 4 पार्ट में। एक एनवेलप लेकर जब मैंने इसमें आलू का मसाला भर के पूरा फोल्ड किया और अच्छे से चिपकाया तो ये तो बन गए पॉकेट्स। Yes! और अब इन्हीं पॉकेट्स को इस बैटर में अच्छे से नहलाकर फिर तेल में नहलाया तो ये तो एकदम करारे